बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज और आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान कराची समेत सिंध का मौसम कैसा रहेगा? कराची समेत सिंध में तूफ़ानी बारिशों के नए सिलसिले कब शुरू होंगे? बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले मज़ीद 5 से 6 रोज़ के दौरान कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में समुद्री हवाएं वक्फे वक्फे से जारी रहेंगी, जबकि इस दौरान समुद्री बादलों से कराची में हल्की बारिश का इम्कान है। जबकि इस दौरान कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में आने वाले मज़ीद 5 से 6 रोज़ के दौरान मौसम खुश्क होगा और किसी खातिर का बारिश का इम्कान नहीं, सिर्फ चंद मकामात पर लोकल एक्टिविटी से बारिश हो सकती है। जबकि इस दौरान बारिशों के नए सिलसिले की बात करें तो अब आने वाले मज़ीद 10 से 15 रोज़ के दौरान कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क होगा, जबकि 15 अगस्त के बाद कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में तूफ़ानी बारिशों के नए सिलसिले की शुरुआत होगी।